अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल कुक विद फैज़िया। आज मैं अपने किचन में बनाने जा रही हूँ सुपर डिलीशियस चिकन टिक्का मैक्रोनी की रेसिपी, जो कि बहुत ही इजी वे में मैं आपको बनाना बताऊंगी। इसे आप पास्ता के साथ भी प्रिपेयर कर सकते हैं। ऐसी डिशेस बच्चों से लेकर बड़ों तक सबकी फेवरेट होती हैं। तो चलिए आइए देखते हैं हमें चिकन टिक्का मैक्रोनी बनाने के लिए किन किन चीज़ों की ज़रूरत है। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। मैंने यहाँ पर चिकन टिक्का का बचा हुआ मैरिनेशन लिया है। आप इसकी जगह फ्रेश चिकन टिक्का प्रिपेयर कर सकते हैं। इस चिकन में मैंने इसमें यूज़ किया है कर्ड को, लेमन जूस, सॉल्ट, रेड चिली पाउडर एंड जिंजर गार्लिक पेस्ट को और चिकन टिक्के मसाला को। आप इसकी क्वांटिटी अपने चिकन की क्वांटिटी के हिसाब से ले सकते हैं। यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई ले ली है और उसमें मैं ऐड करूँगी 2 टेबल स्पून ऑलिव ऑयल। आप अगर नॉर्मल ऑयल में बनाना चाहते हैं तो आप उसमें भी इसे बना सकते हैं। और फिर उसमें मैंने ऐड कर दिया है हाफ टी स्पून ज़ीरा और उसे थोड़ा सा क्रैकल हो जाने देंगे। फिर उसमें मैं ऐड कर रही हूँ यहाँ पर एक स्मॉल साइज़ की प्याज को, जिसको मैंने बारीक चॉप कर लिया है। अब हम प्याज को हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। तो प्याज यहाँ पर फ्राई हो चुकी है। अब इसमें मैं ऐड करूँगी यहाँ पर हाफ चिकन क्यूब। चिकन क्यूब अगर आप ऐड कर रहे हैं तो आपको नमक की क्वांटिटी का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना होगा, क्योंकि चिकन क्यूब में ऑलरेडी बहुत ज़्यादा नमक रहता है। और फिर इसमें मैं ऐड कर दूँगी यहाँ पर मैरिनेटेड चिकन को और इसे बहुत अच्छी तरीके से हम प्याज के साथ मिला देंगे और उसे कुछ मिनट के लिए हम फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने इसे 2 मिनट के लिए फ्राई कर लिया है। अब इसमें मैं थोड़ा सा पानी को ऐड कर दूंगी और इसे अब हम कंप्लीटली टेंडर होने तक पका लेंगे। तो यहाँ पर चिकन ऑलमोस्ट डन हो गया है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी कैप्सिकम को। कैप्सिकम को हमने छोटे छोटे पीस में कट कर लिया था और इसमें ऐड कर रही हूँ मैं यहाँ पर एक लार्ज साइज़ का टमाटर। इसको भी मैंने क्यूब्स में कट कर लिया था। अब हम इन सब चीज़ों को अच्छी तरीके से मिला देंगे और फिर अब हम यहाँ पर ऐड करेंगे 1 टेबल स्पून भरकर पास्ता मसाला और फिर इसमें जाएगी 2 ग्रीन चिली, जिसको मैंने मोटा मोटा काट लिया था। अब हम इन सब चीज़ों को मिलाकर और फिर इसे हम पकने के लिए छोड़ देंगे जब तक टमाटर एकदम सॉफ्ट नहीं हो जाते। तो यहाँ पर हमारा चिकन मसाला बनकर रेडी हो गया है और टमाटर एकदम सॉफ्ट हो गए हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे मैक्रोनी को। मैक्रोनी को हमने 1 टेबल स्पून ऑयल को पानी में डालकर अच्छे से बॉयल कर लिया था और जब मैक्रोनी बॉयल हो गई तब उसको हमने एक स्ट्रेनर में स्ट्रेन कर लिया था। अब इसे हम अच्छे से ग्रेवी के साथ मिला देंगे। अगर आप इसे तीखा खाना पसंद करते हैं तो आप इसमें रेड चिली पाउडर का भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमारी चिकन टिक्का मैक्रोनी बनकर रेडी हो गई है। अब इस पर हम थोड़ा सा कोरिएंडर लीफ को स्प्रिंकल कर देंगे और इसे अच्छी तरीके से मिला लेंगे। तो ये देखिए हमारी फटाफट चिकन टिक्का मैक्रोनी बनकर रेडी हो गई है। गैस के फ्लेम को हम यहाँ पर ऑफ कर देंगे और इसे अब हम एक सर्विंग बाउल में निकाल लेंगे। अगर आपको हमारी ये चिकन टिक्का मैक्रोनी की रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल कुक विद फैज़िया को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि उससे हमारी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।